नमस्कार दोस्तों, अगर आप खांसी जुकाम से परेशान हो गए हैं, कफ सिरप पी पी कर थक गए हैं तो ये वीडियो आपको एंड तक पूरी ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि इसमें हम बात करने वाले हैं ऐसी टैबलेट के बारे में जो कि खांसी और जुकाम के लिए दोनों के लिए बहुत ही यूज़फुल हो सकती है। इसका नाम है कॉफ क्यू, जो कि सिप्ला का ब्रांड है और बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स हैं इसके। आप इसको दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को गुनगुने पानी से। और इसके साथ में अगर आप गुनगुना पानी ही अपने शेड्यूल में ऐड करेंगे 1-2 दिन के लिए तो आपको बहुत ही अल्टीमेट रिजल्ट मिलेगा। इसकी कॉस्टिंग की बात करें तो 36-37 रुपये का इसका पत्ता है, बोले तो 3 से 4 रुपये टैबलेट आपको एक कहीं भी इजीली मिल जाएगी। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं और अपनी खांसी को दूर भगा सकते हैं। दोस्तों, ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।